पूरा का पूरा कचरा अपने आप निकलेगा, पहले अपने आप निकलने दीजिए, अपने आप निकलेगा, अपने आप निकलने दीजिए। नमस्कार, मैं डॉक्टर रमाकांत शर्मा। आज हम चर्चा करेंगे जल नैति के विषय में। जल नैति, जैसा कि हमने पिछले वीडियोस में देखा कि शुद्धिकर्म हमारे शरीर के लिए कितना आवश्यक है, उसमें कुंजल का वीडियो हुआ। अब बारी आती है जल नैति की। नैति जो है वो नेजल क्लींजिंग और नेजल लुब्रिकेशन का प्रोसेस है। इसमें अगर हम जल नैति की बात करते हैं तो जल के माध्यम से आप नेजल क्लींजिंग कराएंगे। किस तरीके से जल आपकी नेजल कैविटी को पूरे तरीके से साफ करने का काम करेगा, और आपको इस जल नैति को करने के बाद क्या क्या फायदे मिलेंगे, आज हम जानेंगे विस्तार से। सबसे पहले जल नैति के लिए आवश्यक चीजें क्या क्या हैं। जल नैति के लिए एक तो जल नैति का लोटा, दूसरा उस लोटे में जो पानी हम भरेंगे, जल जो भरा जाएगा वो हल्का गुनगुना होगा। साथ में उस जल में पानी में नमक जरूर डाला जाएगा। ये विशेष ध्यान रखना पड़ेगा। बहुत सारे लोग गुनगुने पानी से ही नैति कर देते हैं बिना नमक। तो सलाइन वाटर अगर नहीं होगा तो नेजल म्यूकोसल मेम्ब्रेन में आपको इरिटेशन होगा, एकदम जलन होगी नाक। जैसे कभी आपके नाक में आप पानी डाल दो तो जब तक पानी यहाँ नेजल कैविटीज में है तब तक तो चलेगा, जैसे ही वो पानी थोड़ा अंदर की तरफ जाता है एकदम जलन पैदा कराता है। तो आपको उस पानी में नमक जरूर डालना है। प्लस ये नमक जो है, नमक वाला पानी मल को, मैल को काटने का ज्यादा काम करता है। तो नाक की मेम्ब्रेन पर जो भी गंदगी चिपकी हुई है उसको अच्छे तरीके से हटा के अच्छे से नाक की पूरी सफाई करने का काम अगर आपको करना है तो पानी में थोड़ा नमक मिला करके पानी को हल्का गुनगुना करके उस गुनगुने नमक वाले पानी से नाक को अच्छे से साफ करने की प्रोसेस को ही जल नैति कहा जाता है। इसमें आप करते कैसे हैं इस प्रोसेस को, क्या क्या आवश्यक सावधानियां हैं जो आपको इस नैति की शुद्धि के आपको प्रोसेस में ध्यान में रखनी है, और आपका पोस्चर कैसा होना चाहिए। आइए अब हम जानेंगे विस्तार से इसका पूरा ऑपरेटिव प्रोसेस, किस तरीके से आप इस नैति को करेंगे। कैविटी जब तक मॉइस्ट नहीं होती है तब तक क्या है कि अगर ड्राइनेस रहेगी ना, फिर हम मुंह से सांस भरेंगे, मुंह से ही सांस छोड़ेंगे, तो वो प्रॉब्लम आ जाती है। ये एवरी टाइम करना है जब भी आप रबर नैति या सूत्र नैति के लिए प्रैक्टिस करने की कोशिश करेंगे, तब आपको एक घूंट पानी जरूर एक घूंट नीचे उतार लेना है। थोड़ा सा नाक पे या तो पानी या फिर ऑयल लगा लेना है ताकि नाक में भी लुब्रिकेशन। हाँ, ऐसे ऐसे। अच्छा, हाँ, ऐसे। ये पानी भी लगा सकते हैं आप। अच्छा, पानी थोड़ा सा लगा लीजिए। मैं वैसे बादाम रोगन डाल के फिर ही करती हूँ। बढ़िया, बहुत अच्छा। ऑयल या पानी दोनों में से कुछ भी लगा सकते हैं, वो चलेगा। अब अपने को ये कैथेटर है रबर का, रबर कैथेटर पर ऑयल या घी लगा सकते हैं, और उसके बाद फिर रबर कैथेटर को अपन इंसर्ट करने के लिए तैयार हो गए हैं। नाक से जाएगा, मुंह से बाहर आएगा। अब इसके लिए जो प्रोसेस है वो रहेगा कि जब भी आपको रबर को नाक में इंसर्ट करना है, मुंह को पूरा खोलना है। मुंह पूरा खुलेगा, गर्दन को पूरा पीछे कर सकते हैं, जितना पीछे कर सकते हैं उतना पीछे। हाँ, इजीली, ताकि जो रबर का कैथेटर है वो नाक से होते हुए ओरल कैविटी में आराम से आ जाए। अगर हम नीचे से ऊपर की तरफ इंसर्ट करने की कोशिश करेंगे ना तो फिर ऊपर जाके टकरा जाएगा, तो फिर आएगा कैसे। अब नाक हमने ऊपर कर दी पूरी, ये नाक पूरी ऊपर है। अब यहाँ से जाएगा और नीचे की तरफ आराम से ट्रेवल करेगा वो। ठीक है, चलिए। इस नाक से हाँ, निकालना भी है क्या मुझे अभी? हाँ, निकाल लेंगे, फिर इजीली निकल जाएगा वो, तो कोई दिक्कत नहीं है।
पूरा मुंह खोल के रखा, नाक से आराम से इंसर्ट किया, धीरे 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 इंसर्ट किया, आराम से। सांस को मुंह से ही भरना है, मुंह से ही छोड़ना है। अभी तो ये इसमें भी नहीं जा रहा। चला जाएगा, चला जाएगा। हाँ बिल्कुल गया। हाँ। ये तो क्या है, थोड़ा बहुत भी कहीं हल्का सा भी टकराता है तो फिर रुकता है वो। अब मुंह में 2 उंगली डाल के, जैसे ये नाक में चला गया, अब गले में आ गया, गले में आ गया। अब आपको निकालने का एक प्रोसेस रहेगा, ऐसे नहीं निकालना है, ठीक है। अब आप थोड़ा सा आगे की तरफ झुकेंगे, थोड़ा आगे की तरफ झुक जाएंगे तो वो गले में जो पड़ा हुआ है वो गले के एंटीरियर वॉल पे आ जाएगा। फिर आप 2 उंगलियों को इस तरीके से डाल करके और ऐसे पकड़ के निकालेंगे। 2 उंगलियां डालेंगे, एक उंगली से निकालने की कोशिश करेंगे ना तो वॉमिटिंग रिफ्लेक्स बार बार आएगा। 2 उंगलियां, हाँ 2 उंगलियां, ठीक है। मुंह को खुला रख लीजिए। हाँ हाँ, और 1 उंगली डाल रहे हो आप। अभी आप 1 उंगली डाल रहे हो, 2 उंगली डालो, 2 उंगली, पहली उंगली और दूसरी उंगली इस तरीके से आप इधर देख लीजिए, ऐसे करके बीच में फंसाइए, ऐसे। अभी भी आप 1 ही डाल रहे हो। हाँ, ये 2 उंगलियों के बीच में आराम से पाइप को पकड़ लीजिए। हाँ, 2 उंगलियों के बीच में आराम से पकड़ लीजिए। ये इजीली आ गया, बहुत आसानी से आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ये आराम से खींच लिया, आराम से खींच लिया। आप मुंह को खुला छोड़ दीजिए और आराम से सांस को आने जाने दीजिए। ये जो भी कचरा जमा हुआ है वो पूरा का पूरा कचरा अपने आप निकलेगा, पहले अपने आप निकलने दीजिए, अपने आप निकलेगा, अपने आप निकलने दीजिए। खांसी आ रही है तो आने दीजिए, कफ करते रहिए जोर से और पूरा कचरा अपने आप निकल जाएगा। जब ये निकलना थोड़ा सा बंद हो तो आप दोनों एंड्स को रबर नेती के पकड़ करके थोड़ा सा और चला देंगे तो ये सारा कफ निकलेगा। बहुत कफ है, अभी भी बहुत है। थोड़ा चला देंगे तो फिर से इनिशिएट होगा, फिर निकलना चालू हो जाएगा, फिर अपने आप निकलने देंगे। और अब धीरे से मुंह, हमने देखा कि किस तरीके से आपने जल नेती, रबर नेती और सूत्र नेती का अभ्यास करना है। आपने पूरा विजुअल तरीके से समझ लिया कि आपका पोस्चर कैसा होना चाहिए, आपको श्वास को जल नेती में किस तरीके से भरना है, मुंह आपका खुला होना आवश्यक है। रबर नेती करते समय आपको रबर को नाक से इंसर्ट कराते समय क्या ध्यान रखना है, मुंह से रबर की कैथेटर को बाहर निकालते समय क्या ध्यान रखना है, आपने ये अच्छे तरीके से समझ लिया। ये प्रोसेस जो है, इस प्रोसेस को करने में बहुत अच्छा रहे कि अगर कोई थोड़ा एक्सपर्ट जो हो इस प्रोसेस को करने का, वो साथ में रहे। अगर आपने सीख लिया है, आप करना सीख गए हैं, समझ गए हैं, तो आप इसको अकेले भी अपने घर पर अभ्यास कर सकते हैं। अब हम जानेंगे कि क्या क्या फायदे होते हैं। तो फायदे जो हैं वो, अगर आप जल नेती कर रहे हैं तो क्या फायदा होगा, रबर नेती कर रहे हैं तो आपको किस तरीके से रबर नेती फायदा देगी, और अगर आपने सूत्र नेती करी है तो ये सूत्र नेती आपको किस तरीके से फायदा देगी। हमने सबसे पहले जल नेती का अभ्यास देखा था, तो हम जल नेती पर ही बात करते हैं। जल नेती के लिए एक विशेष, जैसे आपने देखा कि जल नेती के लिए जो लोटा उपयोग में आया वो स्टील का था। वैसे आजकल प्लास्टिक के लोटे भी चल रहे हैं, जल नेती पॉट जिनको बोला जा रहा है, प्लास्टिक पॉट्स ऑफ जल नेती। तो सामान्य तौर पर वैसे आप अगर कर पाएं तो स्टील का ही लोटा रखा जाए, वो ज्यादा अच्छा रहता है। अगर संभव हो सके तो प्लास्टिक की चीजों का उपयोग ना किया जाए ज्यादा, लेकिन फिर भी अगर आपको कुछ दिन के लिए करना है, या जैसे आपको ऐसा लग रहा है कि 2-3 बार करने के बाद आपको थोड़ा अच्छा लगे, उसके बाद हम स्टील का लोटा लेंगे, तो आप ऐसा कर सकते हो। 2-3 बार आप प्लास्टिक के जो जल नेती पॉट हैं उनसे अभ्यास करके आप समझ लीजिए, आपको लाभ जरूर होगा। उसके बाद आप चाहें तो जल नेती करने के लिए
आपका लोटा जो है वो स्टील का ही होगा तो बेहतर होता है। अब हम देखेंगे कि जल नेति के फायदे क्या हैं। एक बहुत विशेष बात कही जाती है, नासा ही शीर्षो द्वारम। नासिका जो है वो सिर तक पहुंचने का माध्यम होती है, मस्तिष्क तक पहुंचने का माध्यम होती है। और नासिका मार्ग में अगर थोड़ा सा भी चौकेज या ब्लॉकेज आता है, नाक बंद रहना चालू होती है, तो शरीर में पूरे में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और मस्तिष्क धीरे धीरे करके शिथिल होना चालू हो जाता है, याददाश्त कमजोर होना चालू हो जाती है, आंखें धीरे धीरे करके कमजोर होना चालू हो जाती हैं। पूरे शरीर में ऑक्सीजन की कमी होती है तो त्वचा धीरे धीरे करके डल रहना चालू हो जाती है। ऑक्सीजन की कमी की वजह से आलस की प्रकृति जो है वो बढ़ती चली जाती है। इसके साथ में आपके शरीर में बेचैनी, घबराहट, एंजाइटी जैसा हमेशा बना रहेगा, क्योंकि आपके शरीर में ऑक्सीजन जो नाक के माध्यम से शरीर में पहुंचनी चाहिए थी, नाक के बंद होने की वजह से पूरी नहीं पहुंच पा रही है। और कार्बन डाइऑक्साइड जो शरीर में ज्यादा होने की वजह से आपको गर्मी शरीर में पैदा कर रही थी, वो नाक के बंद होने की वजह से पूरी बाहर नहीं आ पा रही है। तो बढ़ता हुआ शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल और घटता हुआ ऑक्सीजन का लेवल जो है वो आपके शरीर को अस्थिर कराने का काम करेगा। अगर आप जलनेति का अभ्यास करते हैं तो नाक बिल्कुल जो बंद रहती है या चौक रहती है वो धीरे धीरे करके खुलना चालू होगी। जैसे जैसे करके नाक खुलेगी आपके शरीर में ऑक्सीजन का संचार ज्यादा होगा और कार्बन डाइऑक्साइड जो शरीर में ज्यादा थी वो शरीर से बाहर आना चालू हो जाएगी, आपके लिए बहुत उपयोगी सिद्ध हो। ये हो जाता है जल नेति। जल नेति आपको कब नहीं करनी है ये विशेष ध्यान रखना है आपको कि अगर आपको कान से संबंधित कोई भी समस्या है, आपको कम सुनाई देता है या कान बहता है या कान में दर्द हो रहा है, ऐसे समय में जल नेति का अभ्यास आपको कुछ समय के लिए, जब तक ये समस्या ठीक नहीं हो जाती है तब तक के लिए रोक देना चाहिए। बाकी जल नेति तो सामान्य तौर पर ऐसा अभ्यास है जो आप रोज कर सकते हैं। जैसे आप रोज नहाते हैं, जैसे आप रोज चेहरे को धोते हैं, जैसे आपको बोला जाता है कि सवेरे सवेरे मुंह में पानी भर के आंखों पे छींटे रोज मारे जाने चाहिए, जिससे आंखों की जलन और आंखों की जो समस्याएं होती हैं वो ठीक बनी रहती हैं। ठीक ऐसे ही आप जल नेति का अभ्यास भी रोज कर सकते हैं। लेकिन अगर आप गुनगुने पानी में नमक डाल के नेति कर रहे हैं और रोज आप इसका अभ्यास कर रहे हैं तो फिर आपकी एक जिम्मेदारी बनती है कि आप अपने नेजल म्यूकोसल मेम्ब्रेन को लुब्रिकेट भी कराइए। मतलब अगर आप जल नेति कर रहे हैं तो आप तेल नेति भी आवश्यक रूप से जरूर करिए, तो ये जल नेति हो जाएगी। सूत्र नेति आपने देखा कि सूत्र का धागा होता है। इस धागे वाला जो हिस्सा है, इसको धागे को अच्छे तरीके से गोह करके थोड़ा सा मोटा बना करके फिर आप नाक से डाल करके मुंह से निकालते हैं। आपने पूरा अभी अभ्यास देखा किस तरीके से इस अभ्यास को किया जाता है। और नाक से जब इसको डाल करके मुंह से निकालते हैं और फिर आप जब ये नाक और मुंह में बीच में जो नेजोफेरिंग्स हैं या नेजल कैविटी है, उस हिस्से पे जब आप इस सूत के धागे को चलाते हैं तो इसकी वजह से जो भी बढ़ा हुआ मांस है वो धीरे धीरे करके जो बढ़ गया था, एकदम से हाइपरट्रॉफी हो रही थी उसकी, वो धीरे धीरे करके गलना कटना चालू होता है। नाक की जो कैविटी है वो साफ होना चालू हो जाती है, जिसकी वजह से आपको जो श्वास भरने और छोड़ने में दिक्कतें आ रही थी वो आपकी धीरे धीरे करके कम होना चालू हो जाती हैं। सूत्र नेति आपको कब नहीं करनी है? जब आपको ऐसा लगे कि सूत्र नेति करने के बाद गला एकदम से भारी हो गया है, गले में इन्फेक्शन जैसा लग रहा है या फिर गला आपका बार बार करके बैठ जा रहा है, तो आपको कुछ समय के लिए सूत्र नेति के अभ्यास को रोक देना चाहिए। इसी प्रकार जब सूत्र नेति करने की आप तैयारी कर रहे थे उसके पहले आपको रबर नेति का अभ्यास करना है, क्योंकि रबर इजीली आपकी पास हो जाती है। रबर आप जैसे ही नाक से होते हुए जब रबर को डालते हैं तो फिर वो आराम से नाक से होते हुए ओरल कैविटी की तरफ चलती है और फिर जब वो गले में आ जाती है तो आप बाहर निकालते हैं। और रबर जो है ना वो ज्यादा फ्रिक्शन नहीं करती, क्योंकि रबर जो है वो चिकनी है और उस रबर की चिकनाई की वजह से
जो आप नाक से डाल करके मुंह से निकाल के जब आप ये फ्रिक्शन कराते हैं तो वो फ्रिक्शन ज्यादा जनरेट नहीं होता। तो आप इस प्रोसेस को पहले कर सकते हैं, उसके बाद फिर आपको जो सूत्र नैति का अभ्यास है वो करना चाहिए। सूत्र नैति के अभ्यास में पहले रबर नैति है, इसलिए सूत्र नैति के जो फायदे होते हैं लगभग वैसे ही फायदे आपको रबर नैति के भी पूरे मिलेंगे। रबर नैति में भी अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके गले में ज्यादा समस्या है, आपको ऐसा लग रहा है कि गला आपका भारी हो रहा है, बैठ रहा है, या फिर इन्फेक्शन या इन्फ्लेमेशन हो रहा है गले में, तो फिर आपको रबर नैति के अभ्यास को भी कुछ समय के लिए रोक देना चाहिए। बाकी ये जो रबर नैति और सूत्र नैति है, ये नाक से संबंधित सारी समस्याएं, नाक बंद रहती है, खर्राटे बहुत आते हैं, आपको नींद अच्छे तरीके से नहीं आ पा रही है खर्राटों की वजह से, या फिर आपको पूरे दिन लगातार आलस रहता है क्योंकि आपकी रात की नींद पूरी नहीं हो पा रही है, ऐसे समय में ये रबर नैति और सूत्र नैति आपके लिए रामबाण औषधि जैसा काम करेगी। केवल ये चीज ध्यान में जरूर रखनी है कि अगर आपने सूत्र नैति या रबर नैति करी है तो उसके बाद आपको अच्छे तरीके से नाक को और गले को साफ जरूर कर लेना चाहिए। अगर आपके गले में थोड़ा इरिटेशन लग रहा है तो आप गुनगुने पानी से गरारे करके गले की सफाई करके उसके बाद ही इस प्रोसेस को पूरा माने। ये हो जाएगा आपका जल नैति, रबर नैति और सूत्र नैति का अभ्यास कैसे करना है, इसमें आवश्यक चीजें क्या क्या होती हैं, इस प्रोसेस को पूरा अच्छे तरीके से कैसे फॉलो किया जाए और इसके फायदे क्या क्या होते हैं, और साथ में इसको कब आपको नहीं करना चाहिए, क्या क्या सावधानियां बरतते हुए इन प्रोसेसेस को करना चाहिए, आपने विस्तार से समझा। अगर आपको इसमें कहीं कोई संशय रहता है, कोई चीज आपको समझ में नहीं आती है, तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाकर के अपने प्रश्न को पूछ सकते हैं, आपको उसका उत्तर दिया जाएगा। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। नमस्कार।